بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. میرے دوستو میرے بھائیو اسد صاحب آپ اوپر آ جائیں, اسد صاحب اسٹیج پہ آ جائیں. میرے دوستو میرے بھائیو اسٹیج پہ بیٹھے ہماری انتہائی محترم شہریار بھائی اسد قیصر صاحب تشریف لے آئے ہیں. شیرانی صاحب کا بھی نام تھا, کہیں بزی ہو گئے ہوں گے. صاحبزادہ حامد رضا صاحب ان نے بھی آنا تھا آج. علامہ صاحب موجود ہیں, عمر بھائی ہیں, بیرسٹر صاحب ہیں, شاندانہ بی بی ہیں اور جتنے بھی ہمارے دوست جمال احسن صاحب موجود ہیں. آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید. دو تین منٹ بات کر کے پھر میں اپنے محترم جو ہمارے گیسٹ ہیں جو سپیکرز ہیں ان کو آپ سے مخاطب کرائیں گے. میرے دوستو آج انتہائی اہم دن ہے, 15 مارچ, وہ دن جب تاریخ میں پہلی بار پچھلے 100-150 سالوں سے مسلمانوں کو مار پڑ رہی ہے پوری دنیا میں. کوئی یہ نہیں بتا سکتا کہ خلافت کے ختم ہونے کے بعد, پہلی جنگ عظیم کے بعد, کوئی ایک واقعہ کوئی نہیں بتا سکتا کہ کسی مسلمان ملک نے کسی اور ملک پہ حملہ کر کے ظلم زبردستی کی ہو, جو آج فلسطین میں ہو رہا ہے, جو آج کشمیر میں ہو رہا ہے. اور ہمارا دین ہمارا مذہب امن کا دین ہے. ہمارے آپ کے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف جب قرآن عظیم شان میں ہوتی ہے تو رحمت للعالمین ان کو خطاب ملتا ہے, رحمت للمسلمین صرف نہیں ہے. لیکن یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ پوری دنیا میں ظلم بھی مسلمان سے ہوتا ہے, گھر بھی مسلمان کا جلتا ہے, بچے بھی مسلمان کے شہید ہوتے ہیں اور گنہگار بھی مسلمان ہیں. جہاں ظلم ہوتا ہے, جہاں ٹیررزم ہوتی ہے, کوئی نہیں کہتا کہ یہ جیوش ٹیررزم ہے, یہ کرسچن ٹیررزم ہے, یہ ہندو ٹیررزم ہے. لیکن جہاں کسی مسلمان کا نام آتا ہے تو پھر کہتے ہیں اسلامک ٹیررزم. ایک زمانے سے ایسی لیڈرشپ کی ضرورت تھی کہ وہ دنیا سے انگیج کرے, وہ معذرت خواہانہ رویہ نہ اپنائے, نہ اپولوجیٹک ہو, بلکہ ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ان سے انگیج کرے, بتائے کہ مسئلہ ہے کدھر, کیا مسئلہ ہے, کیوں جب کل عالم اسلام میں کچھ نہیں ہوتا لیکن جب آپ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کہیں گستاخی ہوتی ہے تو امت مسلمہ کیوں کھڑی ہوتی ہے؟ کیا یہ خدا نہ خاصا دہشت کرتے ہیں؟ نہیں, ان کی محبت ہے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور یہ بات یہاں سے پاکستان کے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب لے کے گئے اور اقوام متحدہ میں, بجائے اس کے
कि वहां लांग टांग करते ऐसी बात करते जिससे मगरिब में मशरिक में या इस्लाम में और गैर इस्लाम दुनिया में फासले मजीद बढ़ते। उन्होंने उस कंफ्यूजन को खत्म किया, उनसे इंगेज किया और बताया कि जब डेनमार्क में रिसालत के खिलाफ आप हजियान कोई बकता है या जब किसी और मुल्क में नेदरलैंड्स में या कोई सलमान रुश्दी जैसा कोई शादे में रसूल वो गुस्ताखी करता है तो उसका दर्द होता है उम्मत मुस्लिमा को, क्योंकि उम्मत मुस्लिमा को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बच्चों और औलाद से ज्यादा अजीज है। बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की इमरान खान साहब ने जब अक्वाम मुत्तहिदा के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म पे पहली बार बैन अल-अक़वामी एंटी इस्लामोफोबिया डे के तौर पे 15 मार्च को मनवाया और दुनिया को मैसेज दिया कि इस्लाम अमन का दीन है। अफसोस की बात है आज वो शख्स जो आलम इस्लाम की तरफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाने के लिए इकट्ठा किया और जब उन्होंने ये बात की थी दूसरी आलमी कॉन्फ्रेंस में जब उम्मत मुस्लिमा को इकट्ठा किया इमरान खान साहब ने यहां कहा पार्लियामेंट में कि आओ तमाम उम्मत मुस्लिमा के लीडरान एक ब्लॉक की तरह मजबूत हो और तभी हम कश्मीर और फलस्तीन की बात कर सकेंगे। जब उन्होंने इस्लामी ब्लॉक की बात की, हुर्मत रसूल की बात की, खत्म नबूवत की बात की, मदीना की रियासत की बात की तो वहां अलार्म बेल्स रिंग हुए कि नहीं ये तो एक और टीपू सुल्तान पैदा हो रहा है। तो मेरे दोस्तों बात लंबी नहीं करना चाहता, आपको यह कहना चाहता हूं इंशाल्लाह जो बड़ा काम इमरान खान कर गए इसको अब हम इंशाल्लाह आगे लेके जाएंगे और जल्द ही एक बार फिर आपके और हमारे इस मुल्क के हकीकी वजीर आजम इमरान खान साहब एक बार फिर वजीर आजम पाकिस्तान के तौर पे उसी आलमी फोरम में जाके इस्लाम का, हुर्मत का, रसालत का और हमारे दीन कश्मीर का, फलस्तीन का मुकदमा लड़ने जाएंगे इंशाल्लाह आपकी दुआओं से। आपकी आमद का बहुत शुक्रिया इस दुआ के साथ कि जल्द ही खान साहब हमारे बीच हों और जो उनका असल काम है इस उम्मत और इस मुल्क को लीड करना, अल्लाह वापस वो जिम्मेदारी उनके हवाले करे। हमारे साथ एक बहुत बड़े आशिक रसूल उमर नियाज़ी साहब आए हुए हैं, आप आ जाइए सर स्टेज पे। शहरयार अफरीदी साहब बहुत बड़े आशिक रसूल और हम सबका फख्र, इमरान खान साहब के रावल दस्ते के मायानाज सिपाही, बहुत तकलीफें सही, कुछ दिन मैंने उन्हें इकट्ठे गुजारे, मैं इनके हौसले को सलाम पेश करता हूं। दरख्वास्त है कि वो आए और इस अहम मौके पर अपने ख्याल के इजहार करें। शहरयार अफरीदी साहब रबिशाली सदरी वसली अमरी सदकल्लाजीम स्टेज पे PGI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनरल सेक्रेटरी साहब, फॉर्मर स्पीकर असद भाई MWM और उसके अलावा मेरी बहन शानदाना और अली मोहम्मद खान, लगता है कि जैसे कोई पेशावर लाहौर में जलसा है और आपने इसको जलसा बना दिया, मेरे बिल्कुल पीछे बैठा हुआ है आपका, फिर मीडिया का, तमाम जो इसके स्टेक होल्डर्स हैं आज के इवेंट के और फिर बिलखसूस लीगल फिटर्निटी PTI के वेल विशर्स, आप सबको पहले अस्सलाम वालेकुम व रहमा व बरका। आज तो मैं सबसे पहले खिराज तहसीन पेश करता हूं अपनी लीडरशिप को और इस इवेंट के ऑर्गेनाइजर्स को कि वो जो सिलसिला रुक गया था कि जब वो जेन्युइन इश्यूज जिसका मेरी धरती मां को या उम्मत को या इंसानियत को जो सामना था उसके हवाले से अल्लाह के महबूब के पक्के सच्चे आशिक मर्द मुजाहिद मर्द कलंदर जो दिलों में बसने वाला है और अल्लाह ने जो उनको इज्जत नवाजी है इमरान खान साहब को, वो एक सिलसिला जो शुरू था बीच में काली आंधी आई, तूफान आया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो मैं चेहरे देख रहा हूं
हम वापस अल्लाह के फजल से अपने घर और अपनी जगह आ चुके हैं। अभी हमारी इखलाकी जिम्मेदारी है कि अगर हम मदीना की रियासत की बात करें, अगर हम नए पाकिस्तान की बात करें, जब हम इंसानियत की बात करते हैं, क्योंकि याद रखिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह की बेसलाइन इंसानियत है, तो इस्लामोफोबिया आप इंसानी तारीख को उठा लें, इंसानी तारीख में एम्पायर्स को जब ताकत मिलती थी तो उनका काम लूटमार, जुल्म, बर्बरियत, अकायद, उन लोगों की तमाम सोच फिक्र को कॉन्कर करना था। फिर एक वक्त आया कि नेशन स्टेट कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ। नेशन स्टेट कॉन्सेप्ट को डेवलप होने में काफी 600-700 साल लगे, और फिर एक बड़े डिस्क्रीट तरीके से इंग्लिस्तान ने 1648 में बेलफोर्ड में 17 मार्च को पैलेस्टाइन के हवाले से एक बात की, और फिर वो बात 1688 ग्लोरियस रिवोल्यूशन में इंग्लिस्तान में एक ऐसी सोच पनपी के ब्लडलेस रिवोल्यूशन था, और इंग्लिस्तान में बगैर एक कतरा खून बहे जेम्स टू भाग गया और इंग्लिस्तान में एक रियासत कायम हुई, और जिसकी जो बीज 1688 में बोया गया था, आज दुनिया इंग्लिस्तान की शक्ल में वो देख रही है कि उसने फिर क्या किया और अब कहां स्टैंड करती है। तो मैं वापस अपने मुद्दे की तरफ आता हूं। दो जंगें अजीम हुई, लीग ऑफ नेशन बनाई गई कि कौमों के बीच में ब्रिजिंग रोल प्ले किया जाएगा, उनको इज्जत दी जाएगी। बदकिस्मती से ऐसा कुछ नहीं हुआ। फिर लीग ऑफ नेशन के फेलियर की वर्सेल्स ट्रीटी 1919 इज अ क्लासिक एग्जांपल। लेकिन मैं वापस आता हूं, जब यूएन 1945 में फॉर्म होता है और यूएन की इंसेप्शन से लेकर आज तक 1948 में 51-49 का रेशियो इज़राइल के हवाले से जब उन्होंने पिच किया तो उम्मत ने उसको रिजेक्ट किया। लेकिन मैं आज आपको और अपनी यूथ को और पाकिस्तानी कौम को यह बताना चाहता हूं, हर सोच और फिक्र को, कि वो क्या वजह थी कि वो कौमें जो कई सौ सालों से मुसलमानों को कंट्रोल किए हुए, बदकिस्मती से जो दुनिया के निजाम को कंट्रोल कर रहे हैं, उन तक कोई रसाई नहीं थी, उनको कन्विंस करने की कोई सोच थी या नहीं थी, मैं उसमें नहीं पढ़ना चाहता। लेकिन लीग ऑफ नेशन हो, उससे पहले हो और फिर यूएन हो, नॉट इवन वंस एक दफा भी दीन इस्लाम के हवाले से ना कोई रेजोल्यूशन, ना कोई ऐसी सोच, ना कोई ऐसी बात उस लेवल पे आई कि जिससे दुनिया में एक परसेप्शन क्रिएट होती, बैनुल अक्वामी हम आहंगी, इंटरफेथ हार्मनी का वो कॉन्सेप्ट डेवलप होता। तो हैट्स ऑफ टू दैट लीडर ऑफ माइन, सलाम है उस मां को जिन्होंने उनकी तरबियत की, एक ऐसा आइडिया पिच किया, एक ऐसी सोच दी अक्वाम आलम को। क्योंकि मैं ये बात हमेशा करता रहा हूं कि अमेरिका गॉट टैलेंट, यूके गॉट टैलेंट, क्या वजह है कि, क्योंकि मैं बाहर रहा हूं, वो लोग हमारी ह्यूमनाइजेशन हो, थर्ड वर्ल्ड को जो फंड करने के हवाले से इनिशिएटिव्स हो, तो अमेरिका और यूरोप के लोग हर चीज में फोर फ्रंट पे होते हैं, और फिर जब कोई किसी की ऐसी कोई कहानी सुनते हैं जिस पर जुल्म हो तो वो लोग रोना शुरू कर देते हैं। तो उन तक हमारी रसाई नहीं थी। पहली दफा लॉजिकल प्रोएक्टिव तरीके से खान साहब ने उनको एंगेज किया, और उसका रिजल्ट क्या है, अल्हम्दुलिल्लाह के 4 साल हो गए हैं, और ये पूरी उम्मत के लिए ये एग्जाम्पल है। तो मैं सिर्फ आपको इतना कहना चाहूंगा कि अब हमारे ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, हमने एंगेज करना है, हमने रीच आउट करना है। हेट द सिन नॉट द सिनर, दैट नीड्स टू बी आर अल्टीमेट अप्रोच। हमने किसी से नफरत नहीं करनी, हमने सबकी इज्जत करनी है, बट कभी भी दीन पर, अल्लाह के महबूब पर, इंसानियत पे, पाकिस्तान पे और पाकिस्तान के मफादात पे कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना। दिस नीड्स टू बी आर अल्टीमेट अप्रोच। एंड इन द एंड ऑल आई वुड बी एम्फेसाइजिंग ऑन, मैं एक चीज पे जरूर जोर दूंगा कि आप उन लोगों से जिनके पास फंडामेंटल राइट ही नहीं है, जो
मॉरल राइट ही नहीं रखते, उनसे अगर कोई एक्सपेक्ट किया जाए तो ये ऐसी है कि किसी ऐसे शख्स को सब कुछ दे दिया जाए जो आपकी बुनियाद का दुश्मन हो। तो आई वंस अगेन वुड अर्ज एंड एम्फेसाइज अपनी लीडरशिप को कि हमने ऐसे इवेंट्स अरेंज करने हैं, हमने यूनिवर्सिटीज को, यूथ को एंगेज करना है, हमने हर सेगमेंट को रीच आउट करना है और हमने दुनिया को बताना है कि ये एग्जेम्पलरी इनिशिएटिव्स और दुनिया को जोड़ने के हवाले से, पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल के हवाले से, मेरी आने वाली नस्लों के हवाले से अगर कोई सोच और फिक्र है, अगर कोई विजन है, तो इट स्टार्ट एंड एंड्स एट इमरान खान। इमरान खान इज द होप, इमरान खान इज द फ्यूचर, इमरान खान इज द प्राइड ऑफ नॉट ओनली पाकिस्तान बट ही इज द प्राइड ऑफ द एंटायर उम्मा। लॉन्ग लिव ह्यूमैनिटी, लॉन्ग लिव इमरान खान, लॉन्ग लिव पाकिस्तान। थैंक यू सो मच। शुएब शाहीन साहब को मैंने देखा तो शुएब भाई आपको वेलकम भी करते हैं और आप हमारे इस्लामाबाद से एमएनए हैं, बेशक फॉर्म 47 पे भी और बैठा हो लेकिन इस्लामाबाद की आवाम ने शुएब शाहीन साहब को जो है वो कामयाब किया। इस वक्त हमारे बीच में हमारे फॉर्मर स्पीकर जमाल साहब, आपने करीब पर फॉर्मर स्पीकर और हमारे दिलों के स्पीकर जनाब असद कैसर साहब हैं, उनको मैं स्पीच पे बुलाने से पहले एक बात करना चाहूंगा जो बहुत से हमारे नौजवान यूथ को नहीं पता। स्पीकर साहब जब खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के स्पीकर थे, एक बहुत बड़ा काम उन्होंने किया कि इस्लाम के नाम पे वोट लेने वाले तो कुछ और थे जो वहां हुकूमतों में बैठे बाद माजी में, मौलाना साहब आपकी तो जो भी चाहता हूं, लेकिन अल्लाह का काम है कि अल्लाह ने जिससे काम लेना हो तो सूद के खिलाफ कानून साजी एज ए स्पीकर इन्होंने करवाई और खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान की तारीख में पहली बार सूद इनके दौर में, जब ये 2013 से 18 के दौरान स्पीकर थे, वहां उसके खिलाफ कानून साजी हुई, ऑफिशियली बैन हो गई, सूद पे कोई पैसा नहीं दे सकता खैबर पख्तूनख्वा में, जब वहां इमरान खान साहब की हुकूमत बनी। और जब यहां मरकज में स्पीकर बने तो हमें यह एजाज हासिल है, शहरयार खान ने स्पीच की, शहरयार भाई को यह एजाज हासिल है कि हमारे दौर में अब जब असेंबली की कार्रवाई शुरू होती है आप तराना देखते हैं, हमारे दौर में हमने स्टार्ट करवाया स्पीकर साहब की सदारत में। मैं एज अ मिनिस्टर पार्लियामेंट अफेयर्स और इनिशिएशन थी शहरयार खान साहब की, वो मिनिस्टर इंटीरियर थे उस वक्त, और उसके साथ ये जो आप हदीस शरीफ देखते हैं मौलाना साहब, वो हदीस शरीफ भी तरीके इंसाफ के दौर में स्टार्ट हुई, इमरान खान साहब जब वजीर आजम थे, स्पीकर साहब जब स्पीकर थे, और हमारे एमएनए मुजाहिद खान साहब की इनिशिएशन थी, मैं मिनिस्टर पार्लियामेंट्री अफेयर्स था तो मुजमन गार का उसमें भी हिस्सा था। और एक और बहुत बड़ा काम जो हमारे दौर में दीन के लिए हुआ, आपका ये जो जिसके लिए प्रोग्राम है एंटी इस्लामोफोबिया, ये तो बहुत बड़ा काम है लेकिन मुल्क के लिहाज से खातमुन्नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करारदाद पाकिस्तान तरीक इंसाफ के दौर में पास हुई और ये खत्म नबूवत पे भुट्टो साहब के बाद दूसरा बड़ा काम है। स्पीकर असद कैसर थे और उस दिन चेयर पे हमारे अमजद अली खान साहब थे जिनको बे इंतहा तकलीफों का इस वक्त सामना है लेकिन वो गुलाम रसूल हैं, इंशाल्लाह वो इज्जत से निकलेंगे। मैं अपने स्पीकर जनाब असद कैसर साहब को दावत दूंगा कि आए और इस इतने बड़े कॉज पे अपने ख्यालात का इजहार करें क्योंकि वह इमरान खान साहब के 27 साल के साथियों में से एक हैं। जी असद से राशिद जी, प्लीज। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मोहतरम जनाब अल्लामा साहब, उमर रूफ साहब, बैरिस्टर साहब, जितनी भी हमारे स्टेज पे हमारे दोस्त बैठे हैं और जो हमारे बहन भाई, अस्सलाम वालेकुम। मैं तो कोई इतना अच्छा मुकर्रर नहीं हूँ जितना अली मोहम्मद खान और शहरयार खान, उन्होंने तकरीर किए और जो मैंने कुछ बातें अपनी भी बनाई हुई थी वो भी सारे जो है ना अली मोहम्मद खान ने बास में कर दी। तो बहरहाल खान साहब के साथ जिंदगी का एक लंबा अरसा गुजरा है, बल्कि मैं ये कहूँगा कि तहरीक इंसाफ से पहले मैं उसके साथ शामिल हो गया था जब शौकत खानम कंपेन शुरू हुई और उस वक्त से मैं उसके साथ कंपेन में था। फिर जून 1996 में PTI ज्वाइन की और काफ़ी अप्स एंड डाउन से गुजरे। उस वक्त भी जो हमारा मेन मंशूर का हिस्सा था और जो हमारे आईन में भी बिल्कुल वाजह था कि इस्लामिक मॉडर्न वेलफेयर स्टेट, यानी उस वक्त जो हमने नारा लगाया था वो इस्लामिक मॉडर्न वेलफेयर स्टेट,
जो इसका मकसद मदीने की रियासत है। इस्लामिक मॉडर्न वेलफेयर स्टेट के हवाले से आप देखें तो इमरान खान ने सिर्फ ये मूछ नहीं कहा, यानी जब भी मुसलमानों की ऊपर जो जुल्म डाया गया और जब मुसलमानों ने महसूस किया कि उसके लिए लीडरशिप की जरूरत है तो वह इमरान खान थे। ये सिर्फ बात नहीं है, ये आप देख रहे वॉर ऑन टेरर के हवाले से, वॉर ऑन टेरर जब शुरू हुआ तो किसी पॉलिटिकल पार्टी में यह हिम्मत नहीं थी कि वो पब्लिकली अमेरिका की मुखालिफत करे। मैं ये चैलेंज करता हूं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के स्टेटमेंट देखे, आप हिस्ट्री देखे, किसी पॉलिटिकल पार्टी ने उस वक्त इस इशू पे पब्लिकली अमेरिका के खिलाफ बात नहीं की, इमरान खान ने की। जब ऑपरेशन शुरू हुए उस हवाले से भी इमरान खान ने बात की और उस पर हमारा बिल्कुल वाजिब मौकिफ था उस वक्त भी कि जो अमेरिका ने अफगानिस्तान में ऑपरेशन शुरू किया है इनके सियासी मकासद है और वो सियासी मकासद अभी पूरी दुनिया को मालूम है कि वो क्या सियासी मकासद थे। और इमरान खान को इस वक्त जो अगर वो जेल में है तो वो जेल में वो इंटरनेशनल इशू में वो इस्लामोबिया और खासकर जब उसने कहा कि जब आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुरमत पे कोई आप बात करते उसकी जो है ना तस्दीक करवाती है जिसको आप आजाद मीडिया का अपने आप को लंबरदार समझते हैं तो हमें बड़ी तकलीफ होती है। किसी मुस्लिम लीडर ने ये अक्वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म में ही उठाया, इमरान खान ने उठाया। इस्लामोफोबिया के हवाले से आपको तो पता है कि जितनी मुश्किल से खासकर यूरोप में और अमेरिका में 9/11 के बाद जो मुसलमानों के साथ जो सलूक हुआ, जिस तरह हमें अछूत बना के हमारे साथ जो रवैया रखा गया और जो मुश्किलात जो यूरोप में और अमेरिका में उधर जो लोग हमारे रहते हैं उसको पता है कि कितनी मुश्किल जिंदगी थी, इस पर इमरान खान ने बिल्कुल कैटेगरिकली अपनी मुस्लिम उम्मा की नुमाइंदगी की। बीके प्राइम मिनिस्टर सिर्फ इधर नहीं, जब मक्का में इस्लामी सरबारी कॉन्फ्रेंस हो रही थी तो उधर भी इमरान खान ने तमाम मुस्लिम कंट्रीज को बताया कि वह साइल हमारे ज्यादा हैं, तेल का बहुत बड़ा अल्लाह ने हमें गनीमत दी है, आबादी के लिहाज से हम ज्यादा है लेकिन फिर दुनिया में हम जिल्लत की जिंदगी क्यों गुजार रहे हैं। और आपका एक और बात बताऊं, ये नाराजगी अमेरिका के उस दौरे के बाद शुरू हुई जब इमरान खान ने कहा कि हम जो हमारे इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस है ये सिर्फ डिबेटिंग क्लब है, इसके कोई अमली इकदाम होने चाहिए कि मुसलमान महसूस करे कि ये हमारे लीडर जो है ना हमारी बात करते हैं। और उन्होंने कहा कि हम मलेशिया में एक कॉन्फ्रेंस करना चाहते हैं जिसपे हमारे कुछ दोस्त भी नाराज हुए, आपको पता है ज्यादा डिटेल में नहीं जाता। और वो नारा, ये हम कहते हैं ना कि हम कोई गुलाम तो नहीं है, ये एक फलसफा है, ये एक तस्वर है कि जब आप कहते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह तो इसका मकसद यह है कि मैं सिर्फ एक अल्लाह के सामने सजदा करता हूं। और इमरान खान ने जब खुदी और खुददारी की बात की कि एज ए कौम पाकिस्तानी कौम की हैसियत से हम किसी के सामने सर नहीं झुकाएंगे, एक हम खुददार कौम है, एक खुददार कौम की हैसियत से हम दुनिया के साथ बराबरी की ताल्लुक चाहते हैं, हम किसी के साथ दुश्मनी नहीं चाहते, हम किसी के साथ किसी मुल्क के खिलाफ नहीं है, हम किसी कौम के खिलाफ नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं कि जब दुनिया में पाकिस्तानी कौम को बराबरी की हैसियत मिले, पाकिस्तानी कौम को भी रिस्पेक्ट मिले, पाकिस्तानी कौम एक अजीम कौम है। तो जब उसने खुदी और खुददारी की बात की, जब उसने इस्लामोफोबिया की बात की, जब उसने बात की कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जब गुस्ताखी होती है तो हमें तकलीफ होती है, और जब हम यहां इन्होंने तो कहा अली मोहम्मद खान ने हमने बहुत सारी कानूनसाजी की, हमने अकीदा खत्म नबूवत
निसाब का हिस्सा बनाया। हमने ये करारदाद पास की नेशनल असेंबली में कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्म मुबारक लिया जाएगा तो उसके साथ खत्म नबूवत लिखा जाएगा। जब हमने ये फैसला किया तो ये वो इकदाम थे कि इससे पहले जो इस्लाम के नाम से बात करते, मैं माफी चाहता हूं, मैं किसी के साथ वो कंट्रोल नहीं, लेकिन अल्लाह ने हमें मौका दिया कि हमने वो बात की, इसलिए हमें इस पर फख्र है। अगर इस वक्त हमारा लीडर जेल में है तो वो इसलिए जेल में है कि वो पाकिस्तानी कौम की खुददारी की बात करता है, उसने गुलामी से इनकार किया है और उन्होंने दुनिया के मुसलमानों को हमें मदीना की रियासत बनाने और पाकिस्तान को वो जो हमारा बेसिक नजरिया है कि एक इस्लामिक मॉडर्न बिल्कुल स्टेट के तौर पर इंशाल्लाह इस मुल्क को लेके जाएंगे तो पाकिस्तान बनेगा, जिसके मकसद ये बना था कि पाकिस्तान का मकसद क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। इंशाल्लाह ताला मैं अपने लोगों को ये जानी करता हूं कि इमरान खान ने जो सबक हमें दिया है ये कोई भूल जाए, ये कोई भूल जाए कि हम उस सबक को भूल जाएंगे और ये कोई भूल जाए कि वो हमारे खिलाफ जो है ना मुख्तलिफ इकदाम करके, मुख्तलिफ जो है ना हमारे खिलाफ ये फैसले करके हमें दबाएंगे, हम दबने वाले नहीं हैं। ऐसा है ना कि नहीं? मैं आपसे पूछता हूं, कोई दबाव तो नहीं है आपके ऊपर, परेशानी तो नहीं है? डट के खड़े हैं, डट के खड़े हैं इंशाल्लाह ताला मजबूती के साथ अपनी लीडर के साथ। और ये याद रखे इंशाल्लाह इमरान खान को ये मजीद जेल में नहीं रख सकेंगे, और अगर ये करेंगे तो इंशाल्लाह ताला हम आवाम को जो है ना हमारा अभी हमारे पास, पहले तो हम अपने तमाम ऑप्शन एग्जॉस्ट कर रहे हैं, हम अदालतों में भी जा रहे हैं असेंबली में, और अगर ये इन्होंने इस जो हमारे आवाज है इसको नहीं सुना तो फिर हमारा खेल रोडों पर होगा। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। इस दौरान सनाउल्लाह मुस्तफील साहब तशरीफ लाए स्टेज पे, मैं सना भाई को वेलकम करता हूँ, और बहुत से लोगों को शायद इल्म ना हो उनके नॉलेज के लिए कि सनाउल्लाह मुस्तफील वो जवान हैं जो आज़ाद पास हुए थे 2018 में, तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट से जीत कर आए थे, लेकिन जब बात गैरत और दीन की आई तो उन्होंने इमरान खान साहब का साथ दिया और इमरान खान साहब के साथ उस मुश्किल वक्त में खड़े हुए, और फिर इमरान खान साहब ने उनसे मोहब्बत निभाई और जमात में को टिकट दिया और जीत कर दोबारा आए। शुएब भाई आप मौजूद नहीं थे, आपको हमने वेलकम किया कि आप हमारे MNA हैं, चाहे कि फॉर्म 47 वाला फिरे, लेकिन इस्लामाबाद के अवाम ने हमारे वकील भाई बड़े भाई शुएब शाहीन साहब को पास किया है, सेंटर साहब आप भी मौजूद हैं। मैं इस शेर के साथ मैं सोच रहा था कि हमारी कोलीग भी हैं और मेरे बड़े बेहतरीन दोस्त थे, अब इस दुनिया में नहीं, उनकी बेटी हैं गुलजार खान लाला, उनकी बेटी हैं, तो उनको मैं किस शेर से बुलाऊं, क्योंकि वो जिस तरह एक पश्तून जो खातून होती है जिस तरह वो हर जुल्म के खिलाफ नबर्द आजमा होती है और लड़ती है, तो उन पर मुझे एक ही शेर नज़र आया जिस पर मैं शानदाना गुलजार साहिबा को वेलकम करूँगा, हमारी MNA साहिबा और खैबर पख्तूनख्वा की शायद पहली इलेक्टेड MNA हैं अगर मेरी नॉलेज करेक्ट है तो, आज़ाद जीत के आई, मतलब इलेक्शन लड़ के आई हैं तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से। तो शेर ये है कि मफामत ना सिखा जबर नारवा से मुझे, मफामत ना सिखा जबर नारवा से मुझे, मैं सर बकफ हूं लड़ा दे किसी बला से मुझे। शानदाना बीबी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम आए हुए मेहमान, तमाम स्टेज पे बैठे हुए जितने हमारे मुअज़्ज़ज़ीन हैं उन सबको मेरा सलाम। मैं कोशिश करूँगी थोड़ा कम बोलूँ, क्योंकि जिस तरह स्पीकर साहब ने कहा ना, मुझे अली मोहम्मद साहब की माशाल्लाह जो फायरी एलिगेंस है वो मेरे में है, ना शेरियार का सब्र है मुझ में, और जो अभी अली मोहम्मद साहब ने बात की है मैं रिकॉर्ड करके अपनी वालदा को दिखाऊँगी, जिन्होंने मुझे कल बाकायदा बदुआ तो नहीं दी बट ज़रा रुक गई उसे पीछे, कहती तुम्हारी वजह से ये घर बर्बाद होगा, वो क्योंकि मुझे FIA का नोटिस आ गया है एक ख़ास आंटी की वजह से। सो मैं कोशिश करूँगी कि एक ख़ास दायरे के अंदर बात करूँ, वरना बातें तो बहुत है करने को। आज हम जिस लिए इकट्ठे हुए हैं वो है तो हम सब का दीन, हम चाहे अहले सुन्ना हो, अहले तशी हो, हम जिस भी किस्म के कमज़ोर मुसलमान हो, तगड़े मुसलमान हो, लेकिन हम इकट्ठे हुए हैं एक मकसद के लिए।
कि हमारी आइडेंटिटी क्या है। हम पठान भी हो सकते हैं, पंजाबी भी हो सकते हैं, सिंधी भी हो सकते हैं, लेकिन खान साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर तो थे ही और हैं भी और इंशाल्लाह होंगे भी, लेकिन वो हमारे लीडर, इसलिए मैं उनको मानती हूँ। हालांकि ये सब गवाह हैं कि मैं उनसे भी काफ़ी लड़ाइयाँ छड़ाइयाँ करती थी, मुझे व्हाट्सएप पे ब्लॉक कर देते थे। वो ये था कि उनमें हिम्मत थी एक मर्द मोमिन की, उनमें खौफ अगर था वो अपने रब का था। हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, मैं ये नहीं कहती कि वो नऊज़ुबिल्लाह पैगंबर थे या गलतियों से पाक थे, वो हमारी तरह इंसान थे, लेकिन जो उनमें एक सिफ्त है जो अल्लाह ने उनको दी है, वो सिफ्त ये है कि वो लड़ते हैं अपने रब के लिए और अब उसके महबूब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। मैंने आज तक दुनिया का कोई ग्लोबल लीडर नहीं देखा कि वो अक़वामे मुत्तहिदा में जा के ये हिम्मत करे। मैंने पहले भी ये बात कही थी, अभी दोबारा कहती हूँ कि जो सबसे बड़ा एक एक कील उनकी तख्त को उलटने में था, वो यही कील था जो ठोका गया था कि इस आदमी ने हिम्मत कैसे की कि इसने अक़वामे मुत्तहिदा में ला इलाहा इल्लल्लाह बोला। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। आजादी का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरा मेरा रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। मर्द मुस्लिम, मर्द इस्लाम, इमरान खान जिंदाबाद। खान साहब की खासियत सिर्फ पाकिस्तानी नहीं मानते, सारी दुनिया मानती है। जब फ़लस्तीन में यह जेनोसाइड शुरू हुआ, नस्ल कुशी, जिस किस्म का जुल्म और बर्बरियत है, अभी मैं नंबर्स देख रही थी, 32,000 फ़लस्तीनी मुसलमान इस वक्त शहीद हो चुके हैं, जिनमें से आधे से ज़्यादा बच्चे हैं। एक फ़लस्तीनी ने यह स्टेटमेंट की कि अगर आज, काश इमरान खान जेल में ना होते तो वो हमारा केस लड़ते। और इसकी मैनिफेस्टेशन मैं आपको बताऊँ, मेरी वालदा बहुत बिलीव करती है नज़र लगने में, शायद खान साहब को नज़र ही लग गई थी। 25 सितंबर 2019 में जब तुर्की ने और पाकिस्तान ने न्यूयॉर्क में एक इवेंट होस्ट किया था, वो पहला इवेंट था दुनिया में हेट स्पीच और इस्लामोफोबिया के खिलाफ, क्योंकि इसके जो बदशक्ल मैनिफेस्टेशंस हैं वो मेरे आपके जो गरीब या मालदार भाई बहन है यूरोप में, अमरीका में, मशरक़, मतलब सारी दुनिया में, उनको ये अजाब बर्दाश्त करना पड़ता है। ख़ासकर 9/11 के बाद हमारी बहनों के हिजाब फाड़े गए, सिख बरादरी के लोग जो दूर दूर से मुसलमान नहीं हैं उनको मारा गया। हमारे उनके कवानीन ऐसे बने एक ख़ास मुल्क में जिसमें अगर मुसलमान की अगर एक नॉन मुसलमान की 1 साल की सज़ा थी तो मुसलमान की 3 साल की सज़ा थी। अगर किसी ने किसी को मार दिया तो अगर मारने वाला मुसलमान था तो वो टेररिस्ट था, लेकिन अगर वो नॉन मुस्लिम था तो वो मेंटली डिरेंज था या वो डेंजरस इंडिविजुअल था या मिसगाइडेड था। इस्लामोफोबिया का लब्बे लुबाब ये है कि हमारा दीन नऊज़ुबिल्ला, जिसका इस्लाम सलम से लफ्ज़ निकला है, इस्लाम और टेररिज्म, इस्लाम और दहशतगर्दी, इस्लाम और तशद्दुद एक ही चीज़ है। हमारे मर्दों को जिनकी दाढ़ी हो या पगड़ी पहने उनको टेररिस्ट कहा जाता है कि जी बच्चे उठा के ले जाते हैं। इन बातों के साथ हम बड़े हुए हैं, यह हमने देखा। मैंने 10 साल यूरोप में गुजारे हैं, मेरे साथ तमीज़ में थे, हया में थे, इज़्ज़त में, लेकिन आंखें तो है ना हमारी। मैं स्विट्ज़रलैंड में रह रही थी जब उन्होंने ऐलान किया कि किसी भी मस्जिद पे हम अलाउ नहीं करेंगे कि हम ऊंची बनाए कोई भी इमारत, क्योंकि ये मिसाइल की तरह लगती है। अब आप सोचिए, पढ़े लिखे लोग हैं स्विस, ये बात उनको सेवा देती थी। खान साहब ने जो ये फैसला किया, ये इस इंटरनेशनल OIC का रेजोल्यूशन, ये तब किया जब न्यूजीलैंड में 2 डिफरेंट मसाजिद में 25 लोगों को शहीद कर दिया गया। यहाँ पे मैं ज़रूर तारीफ करूँगी एक खातून की, जसिंडा आडम, जो प्राइम मिनिस्टर थी न्यूजीलैंड की, उन्होंने हिम्मत की, हिजाब पहना अगले हफ्ते और जुमे की नमाज में बहुत सारे क्रिश्चियंस के साथ उन्होंने शिरकत की, नमाज नहीं अदा की, शिरकत की। और उसके बाद खान साहब ने फैसला किया कि वो इसको लीड करेंगे, हालांकि 52 और मुसलमान ममालिक हैं। इसकी सज़ा उनको ये मिली जो आज आप देख रहे हैं, तमाम PTI वर्कर्स को भी, क्योंकि उनको जिस चीज़ से नफरत है वो है पोलिटिकल इस्लाम, यानी आप मुसलमान वो हों जो छुप के नमाज पढ़ें, फतह मक्का से पहले का जो हाल था, आप छुप के कलमा पढ़ें, आप छुप के इस्लाम प्रैक्टिस करें, आपकी ख़वातीन हिजाब नहीं पहन सकती, बुरका नहीं पहन सकती, चेहरा नहीं ढक सकती। क्यों नहीं ढक सकती? जब कुरान कहता है लायक रहा फिद्दीन, और जब फ्रेंच कानून कहता है कि आपने फ्रेंच फ्रांस में रहते हुए आप नहीं पहन सकती दीनी चीज़ें, तो फिर वहाँ पर क्रॉस क्यों पहनते हैं, सलीब क्यों पहनते हैं लोग, फिर वो भी मना कर दें, क्रिसमस क्यों सेलिब्रेट होता है?
खान साहब ने दुनिया की मुनाफिकत उनके सामने रख दी और वो किसी से बर्दाश्त हुआ नहीं, वो किसी के खिलाफ नहीं है। वो सबसे ज़्यादा वेस्ट में रहे थे, मगरिब में, उनके बच्चे मगरिबी हैं, मुसलमान तो हैं बट मगरिबी हैं। तो इसलिए आई थिंक मैं तो शुक्र अदा करती हूँ, दो हम एक तकलीफ से एक वक्त बहुत गुजर रहे हैं, लेकिन शुक्र इसलिए करते हैं कि हम खान साहब के वक्त में पैदा हुए, वो हमारे लीडर थे, हैं और रहेंगे, और वो जो जिद्दोजहद कर रहे हैं वो इंशाल्लाह हम ख़राब नहीं होने देंगे। लेकिन आप सबसे भी एक रिक्वेस्ट है, अगर मैं आपकी तवस्सुत से ये बात कह सकूँ कि हम न्यू एज मुस्लिम्स हैं, अगर आपको याद एक ज़माने में एक मुनाफिकत होती थी पाकिस्तान में, हम कहते थे इनलाइटन मॉडरेशन, हम माफ़ी मांगते थे मुसलमान होने की, वो हम नहीं करेंगे, लेकिन ये हम ज़रूर करेंगे कि इस मुल्क में हमारे कादी आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने जो सफ़ेद रंग डाला इस झंडे में मजहबी अकलियतों के लिए, हम तहैया करेंगे जो इज़्ज़त हम दुनिया से मांगते हैं मुसलमानी के लिए, वही इज़्ज़त हम पाकिस्तान में देंगे गैर मुस्लिम अकलियतों को, कि उनको ना ये फील हो कि वो हमसे किसी तरह से कम है। क्योंकि हमारा रब, और ये मेरी आखिरी बात है इस पर, सॉरी अली साहब बहुत टाइम ले लिया, हमारा रब रबुल मुस्लिमीन या रबुल मोमिनीन नहीं है, वो रबुल आलमीन है। तो क्योंकि वो रबुल आलमीन है, हमने उसकी इज्जत करनी है, हमारे जो कुरान में है हमने अपने भाई बहनों को अपने साथ लेके चलना है, और इंशाल्लाह हम इसमें भी कामयाब होंगे, वक्त लगेगा लेकिन हिम्मत नहीं हारनी। और ये याद रखें कि जो लोग राह रास्त पे होंगे वो कभी भी नहीं खराब हो सकते। बहुत शुक्रिया। इस दौरान सरवन कुमार एडवोकेट साहब हमारे भाई, और इमरान खान साहब हमेशा नॉन मुस्लिम्स के साथ उनकी वही मोहब्बत जो मुसलमानों के साथ, और हमारी इमरान खान साहब की शेरनी सीमाबिया ताहिर भी आई हैं, और जिस तरह शुएब शाहीन साहब हमारे MNA हैं इस्लामाबाद से, इसी तरह पिंडी से आप हमारी MNA हैं, बेशक फॉर्म 47 वाले ने वोट लिया है, इंशाल्लाह हक आएगा, सीमाबिया बीबी इंशाल्लाह इसी असम्बली में इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से अल्लाह आपसे वोट दिलवाएगा। शॉर्ट बात के लिए मैं बुलवाऊँगा मेरे बड़े भाई सनाउल्ला मस्ती खेल साहब को इस शेर के साथ कि हज़ार दाम से निकला हूँ एक जुम्बश में, हज़ार दाम से निकला हूँ एक जुम्बश में, जिसे हो शौक आए करे शिकार मुझे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबीयीन अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टेज पे बैठे हुए मेरी लीडरशिप, सामने बैठे हुए मेरी बहनें, मेरे भाई, दोस्त, अजीज और मीडिया के साथ, अस्सलामु अलैकुम। आज जिस टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं, इस्लामोफोबिया पे, अगर आज के दिन मैं खराज तहसीन पेश न करूँ आलम इस्लाम के उस मर्द कलंदर को जो ख़त्म नबूवत का अजीम पहरेदार है, जो आका है दो जहाँ की हुरकम हुरमत का अजीम जंग लड़ने वाला है, जिसने मेरे आका है दो जहाँ की हुरमत की जंग अक़वाम मुत्तहिदा के सामने ऐसे लड़ी जैसे एक मशाक वकील लड़ता है। हर मुसलमान के दिल के अंदर मेरा नबी बसता है, हर किसी की कोशिश होती है कि मेरा ईमान है कि मेरी अलैहिस्सलाम ने आका जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे से उस वक्त तक आपका ईमान कामिल नहीं हो सकता जब तक मैं आपकी औलाद, आपके माँ बाप, आपकी जायदाद से ज्यादा आपको प्यारा ना हूं। तो मैं समझता हूं इमरान खान ने जो ये आवाज बुलंद की, सोई हुई थी आलम इस्लाम, एक हमारे पीरान ने, मशाख उजाम ने, उलमाए कराम ने, हर किसी का एक लेवल होता है प्रीच का, उनकी फॉलोअर्स का, लेकिन जो इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा में बात की, तो मैं समझता हूं कि इतनी बड़ी बात हुई है जिसके खिलाफ आज इमरान खान के खिलाफ साजिशें की जा रही हैं। ये सोचने वाली बात है कि मैं अली मोहम्मद खान साहब, ये 9/11 के बाद अमेरिका गया हुआ था हाई प्रोफाइल विजिट पे, उस वक्त मैं MNA था, तो हम गए हुए थे, तो मैं न्यूयॉर्क में शॉपिंग के लिए गया हुआ था, तो एक अलजज़ायर के मुस्लिम थे, मैं उनसे कुछ चीज़ें खरीद रहा था, तो आवाज़ें कस रहे थे इतनी वहाँ पे जाती नाइंसाफ़ी। उसने एक दफ़ा खामोशी इख्तियार की, दूसरी दफ़ा खामोशी इख्तियार की, तीसरी दफ़ा भाग के बाहर निकला, मैंने उसको जाके पकड़ा, मैंने कहा मोहम्मद प्लीज़ प्लीज़ पीसफुल, इतनी हद तक वो मुसलमानों के साथ जाती नाइंसाफ़ी करते थे, क्यों वो हमारी सरकारों की पॉलिसियाँ हैं, मुझे कहने दीजिए,
इस्लाम लव सलमा से निकला है, जैसे मेरी बहन कह रही थी, इस्लाम एक सलामती का मजहब है। इस्लाम ने वो चार्टर ऑफ लाइफ दिया है जिसमें हर किस्म के लोग, चाहे वो हमारी माँ हो, बेटी हो, बहन हो, इस्लाम ने इज्जत दी है। इस्लाम ने गरीबों मसाकीन के लिए पैगाम दिया है। तो बाकी भी आप लोगों ने बात करनी है, काश कि आज इमरान खान हमारे दरमियान होते। लेकिन मैं आज की इस महफिल की वसातत से यह कह देना चाहता हूं कि इमरान खान आपके भाई न झुकेंगे न बिकेंगे, इंशाअल्लाह ताला खून के आखिरी कतरे तक आपके साथ खड़े होंगे। दुनिया की कोई ताकत हमें नहीं झुका सकती इंशाअल्लाह ताला। जिंदगी एक दिन की आनी है, जिंदगी का एक दिन मुकर्रर है, वो हमने मरना है। दुनिया की कोई ताकत हमें न झुका सकती है। हम झुकते हैं तो अल्लाह वादहू ला शरीक के सामने झुकते, जिसके सामने झुकने का हक है। तो मैं खराज तहसीन पेश करता हूं आज हमारी लीडरशिप को, चेयरमैन साहब को, जनरल सेक्रेटरी साहब को, कि आज आपने ये इनेकाद किया और आपने ये प्रोग्राम किया और हमें ये याद दहानी करवाई कि इमरान खान ने इस्लामोफोबिया के लिए आवाज़ बुलंद की थी। पाकिस्तान जिंदाबाद जी। बहुत ही मोहतरम हमारे सना और मस्ती खेल साहब को आपने सुना। अगले इंतहाई मोहतरम स्पीकर की तरफ मैं जा रहा हूँ। आखिरी दो तीन स्पीकर हमारे इंतहाई काबिल एहतराम रह गए हैं, लेकिन उससे पहले डॉक्टर फजल इलाही साहब का जिक्र करूंगा सवाबी से, जो 27 साल से इमरान खान साहब के सिपाही हैं और हर जलसों में आपने इनको देखा होगा। कभी टिकट, कभी वजारत, कोई चीज़ इनको नहीं मिली, सिर्फ इमरान खान साहब के सिपाही हैं। खान साहब जब बाहर निकलते हैं, मैं स्पेशल उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि इस बार डॉक्टर साहब को हम पार्लियामेंट में कहीं देखना चाहते हैं। यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगां भी हो, यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगां भी हो, तुम सभी कुछ हो, ये तो बताओ मुसलमान भी हो। मैं इस शेर के साथ इंतहाई कबल एहतराम मौलाना साहब, अलामा साहब, आपको इस पैगाम के साथ दावत देता हूं कि माशाल्लाह इमरान खान साहब का, उनकी जमात, उनका प्लेटफॉर्म ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हर तरह के मसले की तासुब से पाक है, और इसलिए यहां सिर्फ इस्लाम की और पाकिस्तान की बात होती है। और हम इंतहाई खुशी महसूस कर रहे हैं कि आप हमारे साथ हैं, और हर मुश्किल में आपने इमरान खान साहब का MWM ने साथ दिया, और हर तकलीफ आपने सही है। हम आपको खराज तहसीन पेश करते हैं। अलामा नासिर अब्बास साहब, काबिल एहतराम, आइए जी। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله وصحبه أنصار الله. أما بعد، قد قال الحكيم في كتاب المتين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. आगाज़ सुखन में PTA की लीडरशिप और दीगर शख्सियत यहाँ तशरीफ़ फरमा है, और रुजार इकरामी कदर जो यहाँ मौजूद हैं, आप सब की खिदमत में इस बाबरकत इज्तमा जिसे मुनाकिद किया गया है, और एक अजीम वाक़े की और एक अजीम कारनामे की याद दिलाता है, आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। देखें, दुनिया में इत्तफाकी हादसात वजूद में नहीं आते कि इत्तफाकन ऐसे हो गया है। हमेशा जो भी वाकया रूनमा होता है उसके असबाब होते हैं, उसकी वजूहात होती है। मुमकिन हमें आज वो चीज़ नजर आए, लेकिन उसके पीछे एक बड़ी तुलानी एक सिलसिला होता है। जिस दुनिया में हम रहते हैं, मौला अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि मन अरफा ज़माना अमीना, जिसने अपने जमाने को पहचाना वो सिक्योर हो गया, वो महफूज हो गया। जिस दौर में हम रह रहे हैं, इसकी शिनाख्त बहुत जरूरी है। इस वक्त
पावर शिफ्ट हो रही है वेस्ट से ईस्ट की तरफ। ये खुद दुनिया के बड़े बड़े मुफक्किर लिख रहे हैं, खुद हेनरी किसिंजर ने लिखा, ब्रजिस्की ने लिखा, फ्री जकरिया ने, यूरोप के बड़े बड़े राइटर्स और मुफक्किरीन हैं वो इस बात का तज़किरा कर रहे हैं कि पावर शिफ्ट हो रही है वेस्ट से ईस्ट की तरफ। तारीख में सर्कल चलता रहा है हमेशा। अब इस शिफ्ट ऑफ पावर को कैसे काउंटर किया जाए, कैसे स्लो किया जाए, रोका जाए? पावर किसके हाथ से शिफ्ट हो रही है ईस्ट की तरफ? अमेरिका और यूरोप के हाथ से, उनके अलाइंस के हाथ से। कैसे काउंटर किया जाए, कैसे रोका जाए इसको? इसके लिए उन्होंने डिफरेंट लेयर्स बनाई हैं। उनमें से एक जो चीज है वो है ईस्ट को डिस्टर्ब किया जाए अंदरूनी तौर पर, डिस्प्यूट्स खड़े किए जाए इनके आपस में, ईस्टर्न कंट्री के दरमियान इख्तलाफात हो, मुश्किलात खड़ी करें इनके दरमियान, ताकि ईस्ट का हाउस और एशिया का हाउस इन ऑर्डर ना हो और ये पावर का जो शिफ्ट है इसको स्लो किया जा सके, रोका जा सके। ईस्ट के जो हसास एरियाज हैं, वेस्टर्न एशिया है, साउथ एशिया है, साउथ चाइना सी है, ये हॉट पॉइंट्स हैं ईस्ट के, इन्हें डिस्टर्ब किया जाए, पाकिस्तान उनमें से इंतहाई अहमियत का हामिल है। साउथ एशिया का दिल है पाकिस्तान, और शिफ्ट ऑफ पावर के लिए गेट वे है पाकिस्तान फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट के लिए। पाकिस्तान को कंट्रोल किया जाए, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज रखा जाए, कमजोर रखा जाए, इसे अपने हाथ में रखा जाए। ईस्ट बहुत अहमियत का हामिल है, एशिया आप देख लें आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है, रिसोर्सेज के एतबार से बहुत बड़ा है, अब मंडी बहुत बड़ी है, स्किल्ड मैन पावर बहुत जबरदस्त है, यहां पर लेबर सस्ती है, तरक्की याफ्ता ममालिक मौजूद हैं, तहजीबी हवालों से भी बहुत रिच है। दुनिया के तमाम बड़े बड़े जो अधियान हैं उनकी प्लेस ऑफ बर्थ ईस्ट है, एशिया है, और उसमें पाकिस्तान बड़ी अहमियत का हामिल है। लिहाजा पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज रखना है। एक लेयर जो उन्होंने बनाई वो इस्लामोफोबिया है। यूएसएसआर के डाउनफॉल के बाद उन्होंने अपना दुश्मन ओपनली इस्लाम को बना लिया, और इस्लाम से तो लोगों को हरास करना, डराना, इस्लाम से खौफ दिलाना, जिसके नतीजे में बुनियादी इंसानी हकूक मुसलमानों के पामाल होने लगे, डिस्क्रिमिनेशन पैदा होगी और मुश्किलात जो वो बयान हो चुके हैं। यहां पर खान साहब का नक्श रोल क्या था? जो आलमी कुव्वतों ने अपनी हिजमोनी को बाकी रखने के लिए जो मंसूबे बनाए हुए थे, खान साहब ने उनके मुकाबले में खड़े होने का ऐलान किया। यह बहुत अहम नुकता है कि एक शख्स साउथ एशिया के अंदर बैठा, दिल है जो ईस्ट का, एशिया का, वहां पर बैठा हुआ है और वो उनकी सोच के खिलाफ स्टैंड ले रहा है। इस्लामोफोबिया एक बहुत बड़ा हरबा था जिसके नतीजे में अपनी सोसाइटी को अपने साथ अमांग रखते थे, जो उनके राय आम्मा उसको अपने साथ रखते थे, और फिर मुसलमानों को वो नुकसान पहुंचाते थे। एक किताब है ए पीस टू एंड ऑल पीस, डेविड फ्रामेकिन की किताब है, वो पढ़ने वाली किताब है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में है, और अगर आप उसको पढ़ लें तो आपको आज सारे के सारे हालात लगेंगे उसी तरह से हो रही है। मुसलमानों के अंदर उन्होंने तकफीरियत को रवाज दिया, दहशतगर्दी को रवाज दिया, दहशतगर्द ग्रुप बनाए, खुद बनाए। अमेरिका की जो वज़ीर ख़ारिजा साहिबा थी हिलरी क्लिंटन, उसने खुद कहा फलां दहशतगर्द ग्रुप हमने बनाया है ताकि मुसलमानों का इमेज खराब किया जाए, इस्लाम का इमेज खराब किया जाए। खान साहब ने इस्लामोफोबिया के हवाले से यूनाइटेड नेशन में स्टैंड लिया, और उनकी इस कई साल की जो कोशिशें थी उनको नाकाम बना दिया, और एंटी इस्लाम फोबिया डे मनाया गया 15, करार दिया गया 15 मार्च को। ये गोया उनकी जो यलगार थी उसका रास्ता रोक दिया गया, उसके आगे एक बड़ा बंद बांधा गया, और ये अल्हम्दुलिल्लाह जाले का फजलुल्लाह ही होती है मयशा। ये काम जो अल्लाह ताला ने इमरान खान साहब को
सौंपा और अदा किया। इसी तरह से पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी बहुत अहम है, नए अफक तलाश करना, जमूत का शिकार जो हमारी फॉरन पॉलिसी थी उसको, उस जमूत को तोड़ना और नया अफक तलाश करना और पाकिस्तान एक सावरन कंट्री, आजाद मुल्क, मुस्तकिल मुल्क बनाना, जो पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तदिर गुलाम तबका है उसे कबूल नहीं था। यह इंतहाई खान साहब की एक मजलूमियत यह है कि उस बुलंद कदोगामत के मालिक शख्सियत का मुकाबला इंतहाई बौने छोटे घटिया हकीर और पस्त लोगों से है, जिनके अंदर किसी शरफ की निशानी नहीं मिलती जरा बराबर भी, बहुत छोटे, जो घरों में घुसते हैं, जो औरतों को मारते हैं, औरतों पर जुल्म करते हैं, जो किसी इंसानी वैल्यू के कायल नहीं है। यह ना इस्लाम इजाजत देता है इस काम की, ना मिस्र की तहजीब इजाजत देती है, ना इंसानी कदर वैल्यू भी इजाजत देती है इन चीजों की जो ये कर रहे हमारे मुल्क के साथ। आप देख लें कितना डर है उन्हें, कितना खौफ है उन्हें खान साहब के साथ, उन्हें गोलियां मारी इन्होंने, डर जाएगा, वो नहीं डरा, उन पर मुकदमे बन, गैर कानूनी असल गलत किस्म के मुकदमे बनाए जिनकी कोई बेस ही नहीं है, ये खौफजदा हो जाएगा, वो नहीं डरा, उसे जेल में डाला गया, वो नहीं डरा, उसे सजाएं दी गई, वो नहीं डरा, उससे पार्टी की लीडरशिप छीनने की कोशिश की, वो नहीं डरा, इलेक्शन के अंदर बल्ले को छीना, वो नहीं घबराया। पाकिस्तान के अवाम को भी सलाम कि उन्होंने हर हर बार जो इन नलायकों का तो उसे नाकाम बनाया, और 8 फरवरी को एक खामोश इनकलाब था जुल्म और फसाद के खिलाफ और इन गुलामों के खिलाफ, इन जालिमों के खिलाफ। 9 फरवरी को जो कुछ हुआ ये 1970 के बाद सबसे बड़ा सानिया है। 1970 के अंदर इलेक्शन हुआ, अवाम की राय को नहीं माना गया तो पाकिस्तान टूट गया। सबसे बड़ा सानिया 9 फरवरी को हुआ है कि अवाम की राय को बुलडोज किया गया, अवाम की राय को नहीं माना गया और आज तक उसे बदलने पर लगे हुए हैं ये छोटे लोग और हकीर लोग। इनका मुकाबला करना आईनी तौर पर भी लाजिम है, पाकिस्तान का कानून भी कहता है, हमारा दीन भी कहता है, इस्लाम भी कहता है और इंसानी शरफ और वकार भी कहता है कि इन वतन को इन बौने लोगों से निजात दिलाई जाए, इन छोटे लोगों से निजात दिलाई जाए। पाकिस्तान के अवाम डिजर्व करते हैं कि यहां अदल और इंसाफ की हुकूमत हो। अल्लाह ने तमाम अंबिया को भेजा किस लिए, कुरान कह रहा है कि लगद अरसलना रुसलना बिल बय्यिनात, हमने तमाम अंबिया को भेजा वादे निशानियां और दलाइल देकर, मौजदे देकर भेजा उन्हें। वो अनजलना मामूल किताब अवल मीजान, उनके साथ किताब नाजल की, मंशूर हयात और जिंदगी नाजल किया, मीजान आपको बातिल दिया, क्यों, ले यकूमन नास बिलकिस्त, ताकि लोग आदिल के लिए उठे। लीडरशिप काफी नहीं है, मंशूर काफी नहीं है, अवाम का आदिल के लिए उठना भी जरूरी है। अगर अवाम साथ ना दे तो तख्त पर फिर और बैठता है और मूसा को जलावतनी इख्तियार करनी पड़ती है। अगर अवाम साथ ना दे तख्त पर नमरूद बैठता है और इब्राहिम को आग में फेंका जाता है। अगर अवाम साथ ना दे तख्त पर यजीद बैठता है और इमाम हुसैन का सर नुके नज़ा पे बुलंद होता है। अवाम की ड्यूटी बहुत जबरदस्त जरूरी है, अहमियत की हामिल है। और फिर जो खान साहब के साथी हैं, मुखालफीन की स्ट्रेटजी को दिक्कत से पढ़ा जाए, वो क्या करना चाहते हैं, उनका काउंटर स्ट्रेटजी होनी चाहिए, हर रोज डिस्कस होना चाहिए। और इन, और ये जो इंतहाई महदूद निगाह रखते हैं, लालची हैं, जो लालच के कैदी हैं, गुरूर तकब्बुर के कैदी हैं, इन्हें शिकस्त देना आसान है, मुश्किल नहीं है। जो छोटे और हकीर लोग हैं, अकल के अंधे हैं, ये नाक तक देखने वाले हैं, ये दूर तक नहीं देख सकते। लिहाजा जरूरी है कि बैठा जाए, प्लानिंग की जाए और इनके मंसूबों को नाकाम बनाया जाए। खान साहब ये जालिम जान लें कि इंशाअल्लाह तुम का इस काबिल नहीं हो कि खान साहब को जिंदा में रख सको। एक दिन जरूर आने वाला और जान लाएगा कि पाकिस्तान के अवाम उठेंगे, जेल के दरवाजे तोड़ेंगे और खान साहब को बाहर लाएंगे इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। आमिर मुगल भाई भी
बैठे हैं, आप भी अपना इलेक्शन जीत चुके हैं भाई, हमारे एमएनए आप ही हैं। देखिए बहुत बड़ा जुल्म हुआ है कि अवाम के मैंडेट प्लीज तस्वराश। मैं बैरिस्टर साहब ने की जाना है वरना जी उमर भाई ठीक है, उमर यूब खान साहब को मैं इसे एक शेर के साथ बुलाऊंगा, लेकिन साथ में एक बहुत तारीखी स्टेटमेंट जो कि मेरी तो यादों में है। बहुत से नौजवान हैं, हम भी उस दौर के नहीं हैं, लेकिन दुश्मन को चाहे आप जिस भी जगह से पुकारें, जो पाकिस्तान के दुश्मन को ललकारेगा हम उसको इज्जत देंगे। तो एक शख्स ने आज से 60-65 साल पहले हमारे अजली दुश्मन को ललकारा था इन अल्फाज के साथ कि एक बुजदिल दुश्मन ने एक गैरतमंद कौम को ललकारा है, और फिर कौम ने वो ललकार सुनी। मैं उमर भाई को बुलाऊंगा, लेकिन हमें बड़ा दुख हुआ उस दिन जब हमने उमर यूब खान साहब जो हमसे सीनियर हैं उम्र में तजर्बे में, जब 25 मार्च के लॉन्ग मार्च के दिन, उन दिनों में हमने इनको देखा कि ये मौत से बचते बचते बचे, इनको जिस तरह तशद्दुद का निशाना बनाया गया और इनके पीठ पे वो सुर्ख दाग हमें इंशाल्लाह हमेशा याद रहेंगे जो उन्होंने इस तहरीक के लिए, पाकिस्तान के लिए, इमरान खान के लिए खाए हैं। और फिर हॉस्पिटल में एडमिट रहे और बहुत मुश्किल से अल्लाह ताला ने जो है अल्लाह ने करम किया, उनकी जिंदगी बची। तो आपने भी इस तहरीक में अपना वो हिस्सा डाला है जो हमें तवक्को नहीं थी कि आप उस लेवल पे जाके इमरान खान साहब से अपनी कमिटमेंट करेंगे। इमरान खान साहब को एक शेर डेडिकेट करते हैं, और उनके सेक्रेटरी जनरल और हमारे बहुत ही काबिल फख्र सपूत हजारे की शान उमर भाई को हम बुलाएंगे, खान साहब को ये शेर डेडिकेट करते हैं कि ताक में दुश्मन भी था, खान साहब ताक में दुश्मन भी था और पुश्त पे बाप भी, तीर पहला किसने मारा ये कहानी फिर सही। उमर भाई, उमर यूब खान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर अली खान साहब, जनाब राजा नासिर इलावा राजा नासिर साहेब, चेयरमैन एमडब्ल्यूएम, यहाँ पे स्टेज पे मेरे बैठे हुए जितने साथी हैं, पार्टी लीडरशिप है, सबको अस्सलाम वालेकुम, और बिलखसूस ख़वातीन हज़रात और प्रेस और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साथियों को। ख़वातीन हज़रात, इफ्तारी का टाइम बहुत करीब आ चुका है और मैं बहुत मुख्तसरन बात करूँगा क्योंकि बैरिस्टर साहब ने भी, चेयरमैन साहब ने भी बात करनी है। इस प्रोग्राम को इनकार करने में मैं रऊफ हसन साहब, हमारे सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है, उनको खराज तहसीन और मुबारक पेश करता हूँ। बेहतरीन प्रोग्राम है रऊफ साहब, हेड्स ऑफ टू यू, और कोर कमेटी ने इनको टास्क दिया था। ख़वातीन हज़रात, इस्लामोफोबिया आया कहाँ से? सबसे पहले तो यहाँ पे मैं अपने वज़ीर आज़म और हर दिल अज़ीज़ कायद जनाब इमरान खान साहब को सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने अक़्वामे मुत्तहिदा को इस चीज़ पर कन्विंस किया और उनको मजबूर किया कि इस्लामोफोबिया का दिन 15 मार्च हर साल ये दिन मनाया जाए। ये किसी और की सोच नहीं थी, पर इससे फायदा क्या है कि जो नेगेटिव इंप्रेशन बैनुल अक़्वामी दुनिया में मुसलमानों के खिलाफ था, वो सामने करने की बात है, वो उजागर करने की बात है, उस पर बातचीत करने की बात है। और इस पर भी आप देखें, ड्रिल डाउन करें कि वो आया किधर से। मैं आपको मुख्तसरन कहता हूं, मैं वियना में जा रहा था और वहां पे शोनब्रुन पैलेस है, उसका टूर ले रहा था, तो वहां पे हमारी टूर गाइड थी। उन्होंने बताया कि मुसलमान फौजें इस गेट तक पहुंची थी, वियना के गेट्स तक। तो वेस्टर्न कंट्रीज में एक इस्लामी कुव्वत से एक खौफ आज भी मौजूद है, जरा सा टटोले में खौफ सामने नजर आना शुरू हो जाता है। और यही वो वजह है कि क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन, सैमुअल हंटिंगटन की किताब के साथ साथ और बहुत सारी किताबें और जरीदे और आर्टिकल्स और ये चीज़ें लगी हुई हैं, और ये मुस्लिम ममालिक को डिस्टेबलाइज करने का जो सिलसिला है वो बहुत पहले से चल रहा था और चल रहा है।
ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने आप को स्ट्रांग करें और मजबूत करें, और यही वो वजह है कि हमारे कायद जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो रियासत मदीना की बात करते हैं वो क्यों करते हैं, वो रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं वो क्यों करते हैं। ख़वातीन हज़रात जरा मुताला करें तारीख का कि इस्लाम में और दुनिया में कोई भी मिलिट्री हिस्ट्री का यहां पे शागिर्द हो तो आप लोगों को ताज्जुब होगा कि हमारे नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया की तारीख में टॉप रेटेड जनरल्स में कमांडर्स में उनका नाम शामिल होता है। वजह, उन्होंने अफवाज में अरब अफवाज में 8 ऐसे इनोवेशंस लाए थे कि उनकी जिंदगी के अंदर आप नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 बड़ी जंगें, 18 रेड्स और उनके मातहत तकरीबन 38 मुख्तलिफ ऑपरेशंस उन्होंने कंडक्ट की थी और सारी की सारी कामयाब। और आप नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सबसे बड़ा रिवॉल्यूशन जो इंकलाब लाए थे, जिसकी वजह से जब उस दुनिया में नहीं रहे 632 ईस्वी में आप नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से चले गए, तो उसके बाद 635 ईस्वी में वही मुसलमान फौजों ने 2 सबसे बड़ी कुवतों को शिकस्त दी 6 महीने के अंदर अंदर। एक आपकी ससनद पर्शियन एम्पायर थी और दूसरी आपकी बिजेंटाइन एम्पायर थी। और उसकी बुनियाद क्या थी ख्वातीन और जात? उसकी बुनियाद थी अदल और इंसाफ, जिसको हमारे प्यारे कायद और हमारे वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब कहते हैं रियासत मदीना। वो निजाम जो अदल पे बना था, वहां से मुसलमान फौजें उठी और उसने एक पूरी दुनिया को एक नया तर्ज हुकूमत सिखाया जिसकी बुनियाद ही थी अदल और इंसाफ। वही चीज आज हम लोग यहां पे करना चाहते हैं पाकिस्तान में कि अदल और इंसाफ की बात हो, ना कि फॉर्म 47 की बुनियाद जिस हुकूमत को हम लोग रिजेक्ट करते हैं। ये हुकूमत आज जो है इन्होंने इमरान खान का मैंडेट चुराया है, हम इसको रिजेक्ट करते हैं। हम लोग इनका मुकाबला करेंगे, असेंबलियों में करेंगे, गलियों पे करेंगे, मुकाबला करेंगे, क्योंकि हम लोग पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सही सच्चे वर्कर्स हैं। और हम लोगों ने, हम सारों ने अल्हम्दुलिल्लाह एक आग का दरिया पार किया है और हम लोग पीछे हटने वाले नहीं, क्योंकि अवाम की नजरें हम पे हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। आखिर में बरसर साहब को बुलाने से पहले दरख्वास्त है तमाम मोहतरम मेहमानों को कि आपने इफ्तार पे रुकना है, और ख़ास दोबारा ताकीद की है रऊफ भाई ने। रऊफ भाई, आपको अप्रिशिएट करते हैं, मुश्किल वक्त में जब हम सब जेलों में थे तो जेल में, यकीन करें, जेल ऐसी जगह है जहाँ सारी खबरें पहुँच जाती हैं। जो जो आपके लिए बोलता है खबर पहुँच जाती है। सीमाबिया बीबी ने भी जेल काटी है, तो रऊफ भाई हमारे लिए बोलते थे, हमारी आवाज़ थे जब हम सब बंद थे, पाबंद सलासिल थे। मैं बैरिस्टर साहब को बुलाऊंगा आखिर में, लेकिन उनको बुलाने से पहले आज शिबली फराज भी हमारे यहाँ गेस्ट थे, लेकिन उनको कुछ, आपको पता है उनके मसाइल अभी ख़त्म नहीं हुए, इंशाल्लाह जल्द हमारे बीच होंगे। लेकिन उनके वालिद मोहतरम का मेरे ख्याल में कुछ कलाम है, उस कलाम पे मैं बैरिस्टर साहब को बुलाऊंगा। गौहर साहब गौहर नायाब है, बुनेर से हैं, बहुत हमारे लिए काबिल फख्र इलाका। और इमरान खान साहब ने साबित किया कि ये मरूसी जमात नहीं है। खान साहब की जगह जो आदमी आज इमरान खान की कुर्सी पर बैठे हैं, इमरान खान साहब की कुर्सी पर बैठे हैं, वो उनका रिश्तेदार नहीं है। उनको आज से साल पहले मैं जानता था, क्योंकि मेरे हम पेशा हैं, बहुत से लोग नहीं जानते थे। ये है वो चेंज। आज जाके देखें, पीपल पार्टी में कुछ सोच सकता है, कोई आम कारकुन नून लीग में सोच सकता है, वो सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन मस्तन इख्तदार पर नहीं बैठ सकते। मेरे भाइयों, मैं इन शेरों के साथ जो हम डेडिकेट करते हैं इमरान खान साहब की जानिब से उन लोगों को जिनको हम ये कहना चाहते हैं, उन सबको कि आप तो हमारे थे, क्या कर दिया वो शख्स
जो उम्मत मुस्लिमा का सिपाही था और है और रहेगा, वो बदन में गोलियां खा के भी पाकिस्तान जिंदाबाद कहता है और ये कहता है मुल्क भी मेरी है और फौज भी मेरी है, सलाम है। और जेल की काल कोठड़ी के अंदर से उसने मुझे कहा कि मैं अपना जाती इंतकाम नहीं लूंगा, फतेह मक्का मॉडल की बात करता है। बैरिस्टर साहब आपको बुलाते हैं इन शेरों पे कि तुम अपने अकीदों के नेजे, आपको कह रहा हूं जो सुन रहे हैं, तुम अपने अकीदों के नेजे हर दिल में उतारे जाते हो। हम लोग मोहब्बत वाले हैं, तुम खंजर क्यों लहराते हो? इस शहर में नगमे बहने दो, बस्ती में हमें भी रहने दो। इस शहर में नगमे बहने दो, बस्ती में हमें भी रहने दो। हम पालनहार हैं फूलों के, तुम खुशबू के रख, हम खुशबू के रखवाले हैं। तुम किसका लहू पीने आए, हम प्यार सिखाने वाले हैं। इस शहर में फिर क्या देखोगे जब हर्फ यहां मर जाएगा, जब तैख पले कट जाएगी, जब शेर सफर कर जाएगा, जब कत्ल हुआ सुरसाजों का, जब काल पड़ा आवाजों का, जब शहर खंडर बन जाएगा, फिर किस पर संग उठाओगे अपने चेहरे आईनों में, अपने चेहरे आईनों में जब देखोगे डर जाओगे। बैरिस्टर गौर साहब चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलाम अला मल्ला नबी बादा। जनाब अल्लामा नासिर साहब चेयरमैन मजलिस मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन, जनाब उमर अयूब खान साहब लीडर ऑफ द अपोजिशन, स्टेज पे सारे मुहतरम और हवातीन और हजरात, आप लोगों का इस प्रोग्राम में आने का, तशरीफ़ आवरी का, इसको मुजीन करने का बहुत शुक्रिया। ये दिन हम डेडिकेट करते हैं इमरान खान साहब के नाम, जिन्होंने ना सिर्फ ये कि क्रिकेट की दुनिया में एक न्यूट्रल एम्पायर इंट्रोड्यूस करवाया था, बल्कि उन्होंने पाकिस्तान सिर्फ नहीं पूरे मुसलमानों की के लिए ये अक़वामे मुत्तहिदा के स्टेज पे एक नया दिन इंट्रोड्यूस करवाया। ये सारा क्रेडिट उस मर्द मुजाहिद की तरफ जाता है जो ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ, लेकिन उसके दिल में मुसलमानों के लिए वो आवाज मौजूद है कि मुसलमान अपना हैसियत हमेशा से मुनफरिद रखते हैं। देखिए, दुनिया का कोई भी मजहब ऐसा नहीं है, कोई इंसान हर किसी के बगैर रह सकता है, लेकिन बगैर मजहब के कोई नहीं रह सकता। दुनिया का कोई ऐसा मजहब नहीं जो नफरत का दर्स देता हो, कोई मजहब नहीं जो दहशतगर्दी का, जुल्म ज्यादती का दर्स देता हो। ये कुछ लोग होते हैं उनकी इंटरप्रिटेशन मजहबी बुनियादों पर ऐसे करते हैं जिससे मजहब भी बदनाम हो जाता है और उसके फॉलोअर्स भी बदनाम हो जाते हैं। अगर गुरबत से दहशतगर्दी बढ़ती तो फिर होना चाहिए था अफ्रीका में सबसे ज्यादा दहशतगर्दी हो, अगर बेमजहबी से दहशतगर्दी हो तो उन ममालिक में हो जो अपने आप को एथियस समझते हैं या लिबरल ज्यादा समझते हैं। इस्लामोफोबिया का एक कंसेप्ट है, आप लोगों ने देखा होगा। चार दिन पहले बरतानिया में एक कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें उन्होंने फैक्ट्स एंड फिगर दिए। आपको मालूम है कि इवन इसराइल की अटैक पे, पैलेस्टाइन की अटैक पे बात, डिस्पाइट द फैक्ट कि मुसलमानों के पास और मुसलमानों के साथ सिंपैथी आ जाए, 365%, ये आप उनके देख ले, उनके अपने फिगर्स है, वो कहता है 365 फिगर्स सिंस इसराइल ने अटैक किया है, वहां इस्लामोफोबिया के अटैक बढ़ गए और उसमें हर किस्म के मौजूद है, चाहे वो मुसलमानों की निकाब पे पाबंदी का है, चाहे मुसलमानों को बदनाम करने के लिए है। ये दिन हम मनाते हैं अभी यूएन के स्टेज पे, बट एक चीज मुसलमान दुनिया को भी करना जरूर होगा। हिस्ट्री हमारे 1400 साल से है,
लेकिन 1400 साल वाली हिस्ट्री काफी नहीं है। सारी तरक्की याफ्ता दुनिया में हर हफ्ते हिस्ट्री बनाई जाती है। फेसबुक उनका, इंस्टाग्राम उनका, जीमेल उनका, हॉटमेल उनका, इंटरनेट उनका, क्या है जो हमारा मौजूद है? कोई भी इजाद उठा ले, गुज़श्ता 1400 साल देख ले, उसके बाद आज तक कोई एक इजाद दिखा के दिखाए जिसमें मुसलमानों ने इजाद किया हो। हम अपना रविश छोड़ बैठे, उनके रविश पे भी न जा सके। मुसलमानों को जागना होगा कि हम तनजुली की तरफ जा रहे हैं। क्यों? आज आपको दुनिया में हर बड़ा अमीर अरब दुनिया से जरूर होगा, अरब के शहजादों के पास अपनी दौलत होगी, लेकिन सिर्फ यूरोपियन यूनियन के 13 ममालिक की दौलत जिसको नेशनल वेल कहते हैं, वो सारे मुसलमान दुनिया की दौलत से मोर देन 100 टाइम ज्यादा है। वो ममालिक जिनमें कलमा तो नहीं आ सका, लेकिन कलमे के साथ जुड़े हुए इंसानियत की इज्जत, ह्यूमन राइट्स तो आ गए। हमारे मुल्क में किस नहज पे आप कहते हैं हमारी बहनें बेटी हैं, किसके सर पे चादर जिस पे हम कहते हैं इस्लाम के नाम से कायम हुआ है, किस औरत के सर पे चादर रहा? क्या फुरमन एहतजाज इनसे सिस्टरों का हक नहीं था? इनके सरों से दुपट्टा किसने खींचा उस मुल्क में जो इस्लाम के नाम पे आबाद हुआ, आजाद हुआ? मुसलमानों को देखना होगा, पूरे यूरोप में घूमे, वहां जाके आपको पड़ेगा। अली मोहम्मद खान साहब ने सही कहा, मैं एक आम वर्कर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की हैसियत से खड़ा हूं। ये इमरान खान साहब ये विजन लेके आया, मुसलमानों को चाहिए ये विजन अपनाए। मुसलमान दुनिया में सारे जाए, आपको जमहूरियत नहीं नजर आती, आपको जमहूरियत मुसलमानों का है, लेकिन जमहूरियत आपको ट्रू सेंस में नजर नहीं आती। अगर हमने तरक्की करनी है तो यह जमहूरियत वापस लाना होगा, जमहूरियत के बगैर तरक्की नहीं हो सकती। आप मुसलमानों की दुनिया में देखें, हम सारे मुसलमान इकट्ठे हैं, गजा पे जब से अटैक हुआ है, क्या मुसलमान दुनिया इतना नहीं कर सकी कि एटलीस्ट हम रमजान में सीज फायर करवाएं? सीज फायर हम 1 अरब से ज्यादा मुसलमान अपने गजा में रहने वाले बहन भाइयों के लिए हम सिर्फ और सिर्फ सीज फायर तक नहीं करवा सके, रमजान में नहीं करवा सके। ये मुसलमान हम फिर भी ब्लेम करते हैं, कुछ भी हो जाए तो हम कहते हैं यूरोप अमेरिका हमारा दुश्मन है, ये उन्होंने किया। कभी हम अपना भी इसलाह कर दें, अपनी भी घर की खबर ले लें। हमने अपनी खबर लेनी है, हमने अपना इसलाह आप करना है, यहां से शुरू होगा तो उन पे लागू करेंगे। मुसलमान दुनिया डिप्लोमेटिक लेवल पे नाकाम हो गई, ये सिर्फ खान साहब थे, दहाइयों से अक्वामे मुत्तहिदा तो 45 में आया है, खान साहब 2020 में जाके ये इंट्रोड्यूस कराता है इस्लामोफोबिया, ये दिन का इंतजार होना। इसलिए ट्रू डेमोक्रेसी आएगी तो मुसलमानों की नुमाइंदगी होगी, और मुसलमानों की नुमाइंदगी हर फोरम पे होगी तो मुसलमानों के हकूक का तहफ्फुज़ तब होगा। ये दिन काफी नहीं है, एंटी इस्लामोफोबिया के स्टेप्स लेने, जितने इनिशिएटिव पूरे दुनिया ने लेने हैं वो आज तक नहीं लिए गए। आपको याद होगा इट इज दे टाइम ऑल ऑफ अ सडन एक एग्जेक्टिव ऑर्डर आया था, और मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री में से मुसलमान दुनिया पे, चाहे वो अमन पसंद भी हो, उन पे भी पाबंदी लगाई गई थी। डिप्लोमेटिक लेवल पे हमने आगे बड़ा काम करना है, इंशाल्लाह ताला हम ये कंटिन्यू करते रहेंगे, लेके इस प्लेटफॉर्म से हम पूरे मुस्लिम दुनिया को, इस मुस्लिम दुनिया को हम पे पैगाम भेजेंगे कि मुसलमानों का हक अदा करते हुए आप लोगों ने इसको आगे बढ़ाना है, आपने मुसलमानों के हकूक के लिए जदोजहद आगे बढ़ना है। इमरान खान साहब ने बुनियाद रखी, हम आगे देखते हैं इंशाल्लाह ताला वो वापस आएंगे, फिर वजीर आजम होंगे, वो जो इनिशिएटिव का सिर्फ बाकी है पूरे दुनिया ने, इंशाल्लाह ताला इमरान खान साहब वही इंट्रोड्यूस करवाएंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया आने का। आखिर में सिर्फ ये एक अर्ज करता हूं,
रमजान है और मुझे कहा भी जा रहा है इसको मुख्तसर करना है। नहीं सर, मुसलमानों के लिए रमजान का तकद्दस सबसे ज्यादा, लेकिन इंसान का एहतराम अल्लाह ताला ने फरमाया है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये एक फरमान है कि इंसान की इज्जत काबा की हुरमत से ज्यादा है, इंसान की हुरमत काबा की हुरमत से ज्यादा है। ये अल्लाह ताला की एक गुलदादा का फरमान है। हम ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ मुसलमान और हिंदू और क्रिश्चियन नहीं, हमारे मुल्क में सब बराबर है, चाहे वो मुसलमान है, चाहे वो ईसाई है, चाहे वो हिंदू है, हम एक ही सिटीजन है और हमारे हकूक एक जैसे हैं। लेकिन जो बाकी दुनिया में जहां से इस्लामोफोबिया का आंसर आ रहा है, हमारा सारा कोशिश करेंगे कि अपने पार्लियामेंट को इस्तेमाल करते हुए इंट्रोड्यूस करवाए और पार्लियामेंट को इंट्रोड्यूस कराते हुए सजेशन दे कि अपने डेलीगेशन हम इंटरनेशनल वर्ल्ड में भेजें और जो एंटा इस्लामोफोबिया के स्टेप्स जो लेने थे वो बाकी है। हम इंशाल्लाह ताला वादा करते हैं, हम इंशाल्लाह दुनिया को मजबूर करेंगे कि वो स्टेप लेगी। आप सबका बहुत शुक्रिया। आखिर में दुआ करेंगे, दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लम मुबारक अला सय्यदिना मोहम्मद व आलि मोहम्मद। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खैरुन नास मन यनफउ नास, तुम में से बेहतर इंसान वो है जो दूसरों के लिए बेहतरीन हो। हम अपने अपनी जगह सोच सकते हैं कि हम अपने गिर्द नवा में किसी दूसरे मुसलमान का, खासकर रमजान में, क्या बेहतर कर सकते हैं। अगर इस एक ईद में हम नए जोड़े नासी हैं किसी और को दे दें या किसी के घर का नान नफका दे दें, उससे जो खुशी मिलेगी यकीन कीजिए वो अनमोल है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत अलैहा मा इक्तसबत रब्बना ला तुअख्ज़ना इन नसीना अव अख्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लजीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला तुअक़त लना बिह वाफ़ु अन्ना वाग़फिर लना वारहमना انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين امين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد پاکستان زندہ باد